أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. موضوع جو ہم سے آپس میں ڈسکس ہوا تھا وہ ہوا تھا تعلیمی اداروں میں کام. آپ ایک دعوت کا کام لے کر اٹھے ہیں. علیہ السلام کا دعوت کا کام اگر ہم دیکھتے ہیں تو انہوں نے تو دنیا کے اس وقت کے مروجہ جتنے بھی طبقے تھے, جتنے بھی لوگ تھے, مرد تھے, خواتین تھے, امیر طبقات تھے, غریب طبقات تھے, غلام تھے, سب کو ہی مخاطب کیا تھا. پھر ہمارے نزدیک تبلیغی جماعت بھی ہے اور دعوت اسلامی بھی ہے, اس طرح اور دیگر تنظیمات بھی موجود ہیں کہ جو معاشرے میں دعوت کا کام کرتی ہیں, لیکن ان کا دعوت کا کام مخصوص طلبہ کے اندر نہیں ہوتا بلکہ عام عوام کے لیے ہوتا ہے. صاحب, اگر آپ کے پاس کوئی زمین کا ٹکڑا ہو جس کو آپ زرخیز کرنا چاہتے ہیں, اس پہ فصل کو اگانا چاہتے ہیں, لیکن زمین اپنی کیفیات کے لحاظ سے مختلف انداز کی ہے, کہیں تو وہ زمین بڑی زرخیز اور اچھی زمین ہے اور کہیں بنجر ہے, تو آپ کس زمین کا انتخاب کریں گے, آپ کس حصے کے اوپر فصل اگائیں گے؟ تو میں نے کہا کہ میرا ذہن یہ کہتا ہے کہ زرخیز حصے کو پہلے آغاز کرنا چاہیے, اس پہ کم محنت لگے گی, کم سرمایہ لگے گا, توانائیاں بچیں گی, لیکن پیداوار بہت اچھی ملے گی. پھر اس پیداوار کو ہم لوگ اٹھا کے, اس اضافی آمدنی کو اٹھا کے, اس بچت کو اٹھا کے جو بنجر زمین ہوگی اس کو سیدھا کرنے کی کوشش کریں گے, کیوں اگلا ایسا بھی ہمارا درست ہوتا چلا جائے گا. تو کہا کہ بالکل یہی ہمارا مقصد ہے کہ معاشرے کا سب سے زرخیز طبقہ طالب علم, ذہن سے کام لیتے ہیں, علم سے کام لیتے ہیں, اور یہ معاشرے کے اندر بڑا پرزور کردار ادا کر سکتے ہیں, مؤثر کردار ادا کر سکتے ہیں. ہم ان پہ کام کریں گے تو یہ معاشرے کو پلٹ کے رکھ سکتے ہیں کہ یہ جو دعوت حق ہے, جو انبیاء علیہ السلام کی دعوت ہے, جو تحریک اسلامی کی دعوت ہے, اس کو معاشروں میں عام کرنا ہے. لیکن معاشروں کے اندر اس دعوت کو لے کر اٹھنے والا جو سب سے مؤثر ترین طبقہ ہے وہ طالب علم کا طبقہ ہے, اس پر کام کرنا چاہیے. ہماری دعوت کا میدان, تو دعوت کا میدان تو طالب علم ہے, اور طالب علم کیوں ہماری دعوت کا میدان ہے؟ وہ اس لیے کہ معاشرے کا سب سے زیادہ زرخیز, نتیجہ خیز, رزلٹ اورینٹیڈ اگر کوئی ہمارا طبقہ موجود ہے تو وہ یہ طالب علم کا طبقہ موجود ہے, اور ہمیں یہاں پر کام کرنا چاہیے. اب معاملہ یہ کہ دعوت دینے کے طریقے کیا ہونے چاہیے؟ تو دعوت دینے کے طریقے کوئی لگے بندے نہیں ہوتے, دعوت دینے کے طریقے وقت اور حالات کے لحاظ سے تبدیل ہوتے رہتے ہیں, اور اپنے اپنے حالات کے اندر, اپنے اپنے ماحول کے اندر انسان کا یہ زرخیز ذہن مختلف قسم کی ترکیبیں سوچتا ہے, مختلف قسم کے اقدامات سوچتا ہے کہ مجھے دعوت کو لے کر اس حدب تک پہنچنا ہے, اور میں اس حدب تک کس طرح پہنچ سکتا ہوں, اور پھر اس حدب تک پہنچنے کے لیے مختلف ذرائع, مختلف وسائل, مختلف حکمت عملیوں کو اختیار کرتا ہے, اور ان حکمت عملیوں کو اختیار کرتے ہوئے وہ پہلی بات تو یہ ہوتی ہے کہ وہاں تک ایکسس ہو جائے, ہمارے ہم پہنچ جائیں ان تک. اگر ہمیں پہنچنے کا موقع مل جائے تو پھر اگلا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں ان تک مکالمہ کرنے کا موقع مل جائے, ہم بات ان تک کر سکیں, ایک تعلقات ڈیولپ ہو سکیں, وہ ہمیں سننے کے لیے تیار ہو سکیں, ہمیں اہمیت دے سکیں, ہماری بات کو اہمیت دے سکیں, اور اس کے بعد پھر یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی دعوت کس طریقے سے اور کس سلیقے سے اس بندے تک پیش کریں کہ وہ بندہ اپنی اس دعوت کو حاصل کرنے کے بعد, سمجھنے کے بعد ہماری دعوت کو قبول بھی کر سکے. تو مختلف مدارج اور مختلف مراحل ہوتے ہیں. آج کل معاشرے میں ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ بڑی کمپنیاں کام کرتی ہیں, جو اکنامیکل سائٹ پہ کام کرتی ہیں, بزنس سائٹ پہ کام کرتی ہیں, اور ان کی حکمت عملیوں کو بھی ہمیں پڑھنا چاہیے. انشورنس کی دنیا کے اندر ایک بہت بڑا نام ہے فرینچ بیچگر. فرینچ بیچگر دنیا کا سب سے بڑا سیلز مین, پتہ نہیں کیا کرشمہ کی شخصیت تھا وہ, کہ جس کے پاس چلا گیا پروڈکٹ آج میں کوئی بھی نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے کہ یہ انشورنس بیچتے ہیں, یہ مختلف مستقبل کے خواب بیچتے ہیں, اندیشے اور خدشات دکھاتے ہیں, اچانک چلتے ہوئے آپ مر جائیں گے تو پیچھے کیا ہوگا, یہ خوف دیتے ہیں لوگوں کو, اور اس کے نتیجے کے اندر بندے کو اس بات پر مائل اور قائل کر لیتے ہیں کہ آپ اپنے پیچھے والوں کے لیے کچھ کر کے چلے جائیں, اور پھر ایک کاغذ سامنے رکھ کے ان سے اگریمنٹ کر کے ان سے لاکھوں روپے وہ اقساط کی صورت میں لے لیتے ہیں. تو بیچنے کے لیے کوئی ان کے پاس اٹینجیبل, جسے کہتے ہیں نا کہ کوئی ایسی چیز کی جس کو ہارڈ فارم میں ہو, کسی کو دینے کے لیے ہو, وہ نہیں ہوتی ان کے ہاتھوں کے اندر.
लेकिन वो बैठ के बातों के जरिए से अपना बिजनेस करते हैं और बड़ा बिजनेस करते हैं, दुनिया का सबसे बड़ा बिजनेसमैन फ्रेंच बेचकर। उसकी किताब थी बड़ी दुनिया के अंदर मकबूल हुई है, मुझे उसका नाम जहन से निकल गया। अभी आप फ्रेंच बेचकर के नाम से जाके मालूम करेंगे तो तकरीबन हर जगह मिल जाती है, बड़े कुतुब खानों के अंदर। तो उसने उसके गुर सिखाए कि हमें किस तरह जाकर दावत के मैदान में अपना काम करना चाहिए, दावत का लफ्ज में इस्तेमाल करना। वो अपने बिजनेस की बात करता है कि बिजनेस किस तरह करना चाहिए। तो उनके पास जो ड्रेसिंग प्रोटोकॉल्स होते हैं, उन ड्रेसिंग प्रोटोकॉल्स की भी बात वो लोग करते हैं कि मैं ड्रेस कैसे इख्तियार करनी चाहिए। और मैं देखता हूँ कि दावत के मैदान में भी इन चीज़ों की जरूरत होती है। साथी रिसाला अरसे से बंद हो गया सिंधी के अंदर, हम उसे दोबारा से खोलना चाहते हैं, उसकी शायद दोबारा शुरू करना चाहते हैं। मैंने कायल किया तो उन्होंने कुछ रकम देने की रजामंदी इख्तियार कर ली, और जब बात हो गई तो फिर उन्होंने कहा कि मैं आपको कुछ कॉन्टैक्ट्स देता हूँ, आप इन लोगों से रबते करें, आपको वो इंशाल्लाह मदद करेंगे। हमने वो कॉन्टैक्ट्स नोट किए, और नोट करने के बाद जब वहाँ से उठने लगे तो मुझे उन्होंने रोका कि जैन साहब आप ठहर जाओ। मैं ठहर गया। मैं क्योंकि आम एक इंसान के तौर पर, आम माशरे के फर्द के तौर पर आया था, तो मेरे सर पर एक बहुत खूबसूरत टोपी पड़ी हुई थी उस वक्त। वो बड़ी सज रही थी, सुनहरी कलर की वो टोपी थी, जरी से बनी हुई वो टोपी थी, उसके अंदर हीरे लगे हुए थे, जो आमतौर पर हीरे असली नहीं, जो नकली हीरे होते वो लगे हुए थे, वो चमक रहे थे। तो मुझे कहा कि जैन साहब ये मैंने आपको जो भेजा है ना लोगों के पास, जाके इनसे आप बात करें, जाके इनसे मदद हासिल करें मिसाले के लिए, अब ये टोपी पहन के वहाँ नहीं जाइएगा। मैं समझ गया कि जब इस तरह की ड्रेसिंग के साथ कि मैं बड़ा अमीर तरीन आदमी लग रहा हूँ, मेरे कॉटन के कपड़े पहने हुए हों या मैंने बोस्की पहनी हुई और सर पे बड़ा बेहतरीन मैंने टोपी पहनी हुई हो, और जब मैं उनके पास जाऊँगा कि जी मेरी मदद करें, मैं रिसाला खोलना चाहता हूँ, तो बोलेंगे भाई तुम खुद इतने बंदे अच्छे खासा जमींदार आदमी लगते हो, पैसे वाले आदमी लगते हो, तो ये महीने के 2-4 हज़ार रुपये तुम खुद क्यों नहीं निकाल रहे थे। अगला बंदा फौरन ठगा से ये जवाब दे देगा। तो ये दावत के प्रोटोकॉल के अंदर इन चीज़ों का भी बड़ा ख्याल रखा जाता है कि हम जब जा रहे हैं तो किस तरह जा रहे हैं, कफ खुले हुए हैं, गिरेबान खुला हुआ है। और अगर आजकल हमारा ठट्टा से कोई साथी आया हुआ है तो यकीन जानिए कि ठट्टे के बंदे को पहचानने के लिए कोई और चीज़ की जरूरत नहीं है, देखें उसके मुँह में पान है कि नहीं है, पान है तो समझ लें कि ठट्टा से आया हुआ है। तो इस तरह के अगर हम चीज़ें लेकर जाएंगे साथ अपने लोगों के पास दावत के मैदान के अंदर, तो हमारी दावत का जो तरीका हम पेश करने जा रहे हैं वो तरीका दुरुस्त नहीं होगा। आपके प्रेजेंटेशन दावत की बात है, पहले अपनी पर्सनालिटी प्रेजेंटेशन की बात आती है। और ये बात कुरान पाक के अंदर भी आती है कि या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंज़िर वरब्बका फकब्बिर वसियाबका फताहिर। वसियाबका फताहिर को आप लोग जरा पढ़ लें। वसियाबका फताहिर की माने कि अपने कपड़ों को पाक रख। सोब कहते हैं इजाफी चादर को जो इंसान पहने हुए होता है, वो इजाफी चादर जो आपने पहनी हुई है, जो लिबास के साथ साथ जो इजाफी चीज़ें आप अपने साथ पहनते हैं, वेस्टकोट मॉडल पहन लिया, कोट आपने पहन लिया, कोई और चीज़ पहन ली, इसको साफ रख। यानी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब रब्बे कायनात दावत के मैदान में भेजने की हिकमत अमली बता रहा है कि दावत के मैदान में जाए, जाएँ लोगों तक दावत पहुँचाएँ, कुम फअंज़िर खड़े हो जाइए, इंतजार का काम कीजिए, दावत का काम कीजिए, तो लिबास की पाकी की बात इस्लाम ने की है। और ये इब्तदाई वही है कि दाई को जब दावत के मैदान में जाना है तो उसको अपने लिबास का भी ख्याल करना है। चूँकि बंदे से बात बाद में होती है, उसकी गुफ्तगू बाद में आती है, जुमले और अल्फाज बाद में आते हैं, आपका पहला तासुर आपका लिबास बनता है कि आपने लिबास कैसा पहना हुआ है। इस लिबास के नतीजे के अंदर ही फिर आपकी बात होती है कि भाई ये दावत का मैदान है, दावत के मैदान के अंदर ज़रा बाल आपके ठीक होने चाहिए, दावत का मैदान है ज़रा लिबास आपका ठीक होना चाहिए। आप जा रहे हैं देहातों के अंदर काम करने और पेंट शर्ट पहने हुए जा रहे हैं किसी मस्जिद के अंदर बैठ के किसी से कह रहे हैं कि हम इस्लाम की दावत लेकर अब तक पहुँचे, बोलेगा पहले अपना लिबास तो फरंगी हटाओ। तो ये माशरे के अंदर जो बैरियर्स होते हैं दावत के राह के अंदर, इनको सोचना पड़ता है। पहला जो आपका अपना हदफ है अपनी ज़ात के अंदर, अपनी दावत के लिहाज से अपनी शख्सियत की तामीर करना, यानी कि वो ज़ाहिर वाली बात नहीं। और ज़ाहिर में ऐसा ना हो कि इंसान बिल्कुल अपने आप को इतना आगे लेके चला जाए अपने तासुर को बनाने के लिए कि मैं बड़ा नेक और बड़ा परहेजगार नजर आऊँ, और फिर ऐसी चीज़ें इख्तियार करना शुरू कर दे कि वो मसनून नज़र आना शुरू हो जाए। ऐसा भी नहीं होना चाहिए, जो हकीकी होना चाहिए, जो रियलिस्टिक होना चाहिए, उनको इख्तियार करने की ज़रूरत होती है। उसके बाद फिर अगला आता होता है दावत के बारे में कि आपको बात करनी चाहिए। आप जिन माशरों में जा रहे हैं, जिन दावत के मैदानों के अंदर जा रहे हैं, वहाँ पर आपका जो तालिबे इल्म आपसे बात करेगा, जिससे आपकी गुफ्तगू होगी, जिससे आपका मुकालमा होना है, जब उसके सामने आप बात करेंगे तो अल्फाज का चुनाव कैसा होना चाहिए। वो जो फ्रेंच बैचलर की मैं आपसे बात करता हूँ, वो लोग कहते हैं कि रेपो डेवलपमेंट सबसे ज़रूरी होता है। रेपो डेवलपमेंट ऐसा आपका सिलसिला बन जाए कि वो आपकी इज्जत करे, वो आपकी आपका एहतराम करे, आपकी बात को वजन दे, आपकी आमद को अपने लिए कीमती महसूस करे। यानी कि ये सारी चीज़ें आपने बनानी होती हैं। पहले आपको मुलाकात से पहले ये माहौल बना के जाना पड़ता है,
बड़े गिरे पिटे अंदाज के अंदर और नजाजत के अंदर अपनी प्रोडक्ट की यानी कि वैल्यू को भी महसूस न करे बंदा कि मैं क्या चीज़ देने जा रहा हूँ। ये उनकी दावत की उनका जो बिजनेस का माइंड है कि आप इतनी बड़ी कीमती चीज़ लेकर जा रहे हैं तो ज़रा सलीके से जाएँ, इज्जतदार तरीके से जाएँ, एक बेहतर अंदाज के अंदर जाएँ, जहन बनाकर जाएँ, बताकर जाएँ कि हम क्या कर रहे हैं, आपके पास आना चाह रहे हैं और फिर जाकर अपनी दावत आप पेश करें। तो कहते हैं रैपोर्ट डेवलपमेंट बहुत ज़रूरी होता है कि वो आपको देखकर आपकी बात को वज़न भी दें, आपके लिए दिल में एहतराम भी महसूस करें और आपको वेलकम भी करें और इस तरह वो आपके साथ बैठे कि फिर आपके साथ वो बात करने के लिए आमादा और तैयार भी होना चाहिए। फिर वो कहता है कि सबसे पहला काम ये करो, जहन में रख के जाओ कि किसके पास मिलने जाओ, नाम जहन में रखो और जब उससे गुफ्तगू करना चाहो और शुरू करो तो बंदा तो नया होगा, ज़्यादा मुलाकातें आपकी नहीं होंगी उससे, लेकिन जब उससे मुलाकात करो तो बार बार उसका नाम लेकर बात करो। आपसे मिलने आया हूँ वाजिद साहब, मैं आपसे मिलने आया हूँ वाजिद साहब, आपसे मुलाकात के लिए मैंने कोशिश की वाजिद साहब, मैंने आपके लिए फला बंदे से कहा था कि मुझे रब्ता, तो यूँ नाम लेके। फिर वो कहते हैं कि नाम याद कैसे हो, नाम याद भी नहीं होते। तो उसने फिर पूरी एक सीरीज दी है कि ये नाम जहन में रखने के लिए मैंने कौन सी तदाबीर अख्तियार की। मुझे अच्छे तरीके से उसकी एक तस्वीर याद आई जो मैंने ज़िंदगी में इस्तेमाल की, वो ये थी कि अगर कोई नाम आपको याद नहीं रहता तो फिर आपके साथ ऐसा करो कि उस नाम को एसोसिएट कर दो किसी नाम के साथ, किसी चीज़ के साथ, किसी इलाके के साथ, तो उसको जब आप जहन में रखोगे तो वो नाम आपको याद आ जाएगा। मैं नाम याद करने में बड़ा कमज़ोर हूँ। मैं एक साथ काम कर रहा था किसी जगह पर, एक साथ आया, उनका नाम था मकसूर, मुझे नाम उनका याद ही नहीं आ रहा था कि नाम क्या है इनका। एक मतलब मैं किसी दावती काम से गया सांगर ज़िले के अंदर, तो एक शहर का नाम था मकसूदोरिंद, मकसूदोरिंद, तो मुझे एकदम जहन में आ गया, अच्छा मकसूदोरिंद मकसूद। अब वो जब भी मेरे सामने आया तो मेरे जहन में सांगर का वो सफर आ रहा, मैं से कह रहा हूँ मकसूदोरिंद, तो कह सकते मैं मकसूद हूँ, मैं कहा ठीक है मैं वो मकसूदोरिंद से ले कह रहा हूँ कि मुझे आपका नाम याद आ जाए। इसी तरह मैं एक ट्रेनिंग दे रहा था, क्योंकि एजुकेशन साइड पे हमारा काम काफ़ी होता है, ट्रेनिंग्स वगैरह देनी होती है, तो वहाँ एक अजीब सा नाम मेरे सामने आया, एक बच्ची आई उसका नाम था बाजला, अब मुझे नाम याद ही नहीं आ रहा, जब भी वो बच्ची सामने आए मुझे नाम लेकर पुकारना होता है, बात करनी होती है, तो नाम नहीं ले पा रहा। तो अचानक मेरा जहन में आ गया बाजीगर, वो जब भी बच्ची मेरे सामने आने का बेटा बाजीगर, तो एकदम बच्ची को अभी रैपोर्ट डेवलपमेंट की बात होती है, आप दावत का काम कर रहे हैं, ट्रेनिंग देना चाह रहे हैं, तो कहने सर मेरा नाम बाजा है, अच्छा वो खुद ब खुद रिपीट कर रही है, तो मुझे तो नहीं आ रहा था नाम उसका, मैं उसको बाजीगर कह रहा था, तो यू तीन चार मरतबा जब मैंने उसको बाजीगर कहा तो उसका नाम मुझे याद आ गया, फिर वो खुद ही खुश होती थी कि सर मैं बाजीगर आई हूँ आपके पास, आपसे बात पूछने आई हूँ। तो यूँ नाम याद रखने के भी उन्होंने टेक्निक्स बताई हैं किस तरह हमने नाम याद करना है। तो ये दावत के मैदान में जब हम लोग चलेंगे तो सूरह मुद्दसर को ज़रूर पढ़ लें, तथा दस आयात को, उसमें काम भी बताया गया है, उसमें ये बात भी बताई गई है कि इस काम को करने के लिए आपको अपने आप को किस तरह डेवलप करना है, किस तरह अपने आप को गंदगियों से और नापाकियों से जो माशरे के अंदर मौजूद होती हैं उनसे दूर रखना है। जब आपका नज़रिया तो एक पाकीज़ा नज़रिया है, इसके मुकाबले में जो नज़रियात हैं वो एक गंदे और फरसूदा और पलीत और गंद गलीज़ नज़रियात भी माशरे के अंदर मौजूद है। ऐसा ना हो कि दावत लेकर पता चला गया, और ऐसा होता है हमारे दावत के मैदानों में, बहुत कम होता है लेकिन होता है, होता ये कि हम किसी साथी को साथ लेकर आते हैं दावत के मैदान में, उसको निकालते हैं, वो पक्का पुख्ता होता नहीं है, वो दावत लेके किसी दहरी के पास चला जाता है, और वो ये कच्चा खिलाड़ी है वो पक्का खिलाड़ी है, और होता ये कच्चा पक्का खिलाड़ी जब वापस निकलता है तो वो इसका जहन ख़राब कर देता है, तहरीक से उसकी राहें खोटी हो जाती हैं। इसीलिए जो तहरीक के अंदर ये जो अरकान होते हैं, जिम्मेदारान होते हैं, ये मेंटोर होते हैं। मेंटोर की माने समझने की मैंने कोशिश की तो मुझे बड़ी अच्छी मीनिंग समझाई किसी ने कि मुर्गी जो अपने परों की छाँव के अंदर अपने बच्चों को लेके चल रही होती है ना, ये मेंटोर होती है। तो नाज़िम के साथ जो रवाबित होते हैं, उसके कारकुनान होते हैं, जो नए आदाब होते हैं, ये उसके परों में पलने वाले तहरीकी मैदान में और दावत के मैदान में वो उसके आदाब होते हैं जो साथ चल रहे होते हैं, वो उनको साथ लेके चल रहा होता है, इसलिए कि वो देख रहा होता है कि इसको मैंने कहाँ भेजा है, इसका जहन ने क्या जवाब छोड़ा होगा, क्या सवाल छोड़ा होगा। तो हमें अंदाज़ा था कि जब ये हमारा कारकुन जाता है, बेचारा चूजा जाता है, तो कहीं बड़े बड़े मुर्गे से लड़ाई हो जाती है, तो उस मुर्गा बड़े ने अगर कोई ज़्यादा चोटें उसको पहुँचा दी हैं, खड़ा है सिंधी में हम लोग कहते हैं मार दी उसको, तो जरा उसकी मरम पट्टी भी हमें करनी है। तो उस कारकुन को हम बार बार जाके पूछा करते थे कि आपने दावत अगर लेके चले तो कहाँ पहुँचे, किसके पास पहुँचे, क्या बात आपकी हुई, जाके पूछते थे ताकि उसके जहन में पैदा किए गए सवाल का हमें इल्म हो सके और उसका हम तदारुक कर सकें कि भाई अच्छा ये बात उसने हमसे की तो उसका जवाब ये है। नए आदाब थे हमारे नए कारकुनान रखा थे, जब वापस गए तो उन्होंने पूछा हमसे कि तुम वहाँ गए तुमने क्या देखा, फिर मस्जिद में क्या होता रहा, उन्होंने खुद ही बात पूछ कर जो नारे लगे क्या, हाँ जी नारे लगे, मस्जिद में शोर शराबा करना, नारेबाजी करना, ये तो मस्जिद के जो है उसके आदाब के खिलाफ है, और ऐसे लोगों के साथ तुम लोग चल रहे हो, छोड़ दो ऐसे लोगों को, चाहो बंदा बिल्कुल खराब, बात तो ठीक कर रहे हैं मौली साहब, ये बड़ी दाढ़ी माशाल्लाह, ये अमामा बन पहना हुआ है, सब कुछ है, आलिम तो है ही, मस्जिद में डालूँ क्या पता,
यानी कि हमारा अलमिया तो ये है ना कि अगर हमें उस नॉन मेट्रिकुलेट बंदे का जिसका गेटअप मौलवियों वाला है नॉन मेट्रिकुलेट, वो चंद कुरान की आयात और सूरतों से याद कर ली, वो इमाम साहब हो गया, और हम लोग जो है ना माशाल्लाह मास्टर्स भी करके दीन का इल्म भी हासिल करके अच्छा खासा लिटरेचर भी पढ़ के जब दीन की हम अच्छी खासी नुहाव कर लेते हैं, उसके बावजूद भी दीन के मैदानों के अंदर तो हमें कोई घास डालने के लिए तैयार नहीं होता। कहते हैं जैसे ये तो बाबू लोग हैं, इनको क्या पता दीन का, तुम्हें क्या पता दीन का। ये मुकाबला आपसे अमूमन होगा क्योंकि उनके जहनों में हमारे माशरे में दीनदार के लिए गेटअप बना दिया लोगों ने कि जो इस गेटअप का होगा वो दीनदार होगा, जो इस गेटअप का नहीं होगा वो दीनदार नहीं होगा। मुझे अच्छे तरीके से याद है कि प्रोफेसर करीम बख्श निज़ामानी साहब सीरत के आथर हैं, सीरत के ऊपर उन्होंने किताबें लिख दी हैं, बड़े राइटर हैं। अली मीर शाह साहब सीरत की शानदार किताबें लिखी हैं, फारसी के अरबी के बड़े शमायर, लेकिन चूंकि उनका गेटअप मौलवियाना नहीं था, जो हमारे पास आम तौर पर काबिल कबूल है लोगों के लिए मौलवियाना, लोगों ने बना के रख दिया है बड़ा सा अमामा। अच्छा जितना बड़ा अमामा उतना बड़ा मौलवी साहब, जितनी बड़ी माशाल्लाह उसका गेटअप और सारा कुछ। तो ये लोग इन चीज़ों से जानते हैं और मुझे बड़े तजर्बात हुए इसके। मुझे टंडोल यार में लाल फकीर बहरानी के साथ बच्चे यहाँ पर आए हुए हों, मुझे किसी साथी ने कहा कि आप लाल फकीर बहरानी चले वहाँ चल के दरस कुरान करना है। अच्छा मेरी दाढ़ी उस वक्त यही थी, तो जो कारकुन मुझे साथ लेके जा रहे थे, ये बाबा न्याज बैठे मेरे सामने, आप देखेंगे बुजुर्ग आदमी, वो ये गेटअप था उनका मेरे साथ जो चले, ये बड़ी दाढ़ी माशाल्लाह ये, लेकिन वो अभी जवान थे, दाढ़ी उनकी काली थी। तो हम दोनों मस्जिद में जाके बैठ गए, वो मुझे लेकर गए टंडोल यार से, वो इस गेटअप के और इनके बराबर मुझे बैठा हुआ है, अगर दाढ़ी मेरी तरह के लगा दें, ये पोजीशन थी। हम जब दोनों वहाँ मस्जिद में गए, नमाज के बाद ऐलान हुआ जी दरस कुरान होगा, और दरस कुरान के उस ऐलान के बाद साहब उठे और कुरान पाक ला के उनके सामने रख दिया, जिनकी दाढ़ी बड़ी थी, जिनका आमामा बड़ा था, तो वो बेचारा परेशान हो गया, वो बेचारा अनपढ़ आदमी था, तो वो बेचारा कहना सही मैं क्या करूँ। मैंने कहा भाई तुम्हें मौलवी समझ के तुमसे कह रहे, तुम दर्श करो तो करो ना दर्श यहाँ पर। तो ये हमारा मामला है जिस माशरे में जिस फील्ड में हम लोग काम करने जा रहे हैं, तो वहाँ लोगों की नज़रों के अंदर दीनदारी का एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट है। वो जो इल्म आपके जहनों के अंदर मौजूद है, वो जो तकवा और इलाहियत परहेजगारी आपके दिल के अंदर मौजूद है, इससे आप नहीं पहचाने जा रहे हैं, उनके अंदर इलाहियत पैदा करती है, उनके अंदर खौफ खुदा पैदा करती है। और जो इस्लाम सबसे पहला लफ्ज दीन के बारे में कहता है कि इकरा पढ़, वो तो पढ़ने के लिए कहते नहीं है, सारी जिंदगियां गुजर जाती हैं 70-70 साल की उम्र के उठा के लोगों से पूछने की बुखारी कितनी पढ़ ली आपने, तफसीर कितनी पढ़ ली आपने, मुस्लिम शरीफ कितनी पढ़ ली आपने, हदीस का कोई किताब बता दो जिसको आपने पढ़ लिया हो, चलो उनके पास किताबों के नाम ही नहीं होते। लेकिन बात यह कि वो रैपिड डेवलपमेंट एक दीनदार के फर्ज की सूरत में होनी चाहिए, वो फील्ड में नहीं हो रही होती, उसको पैदा करने की जरूरत भी वहां पर होती है। क्योंकि आप जिस चीज को लेकर जा रहे हैं, अगर आपको उसका स्टेक होल्डर माना ही ना जाए, उसको पेश करने वाला उस कंपनी का बंदा माना ही ना जाए आपको, तो प्रोडक्शन की दुनिया के अंदर, बिजनेस की दुनिया के अंदर तुम आपको बोलेंगे जनाब क्या बात करने हो आप, तो मुझे लगता ही नहीं कि आप इस बिजनेस के आदमी हो, आप तो अनाड़ी हो, आपको आड़े हाथ धो लेंगे। लेकिन बहरहाल इस्लामी जब तलबा जो है तलबा के अंदर काम करती है, तो माशरे के अंदर जब हम लोग काम कर रहे होते हैं, तो अगर तालिबे इल्म के दरमियान काम कर रहा है यूनिवर्सिटीज़ के अंदर स्कूलों के अंदर, तो मुश्किलात कम पेश आती हैं, लेकिन रहायशी हलका जात में ये प्रॉब्लम ज़्यादा आता है। और फिर हम चीज़ों को हम लोगों ने हमारे लोगों के पीछे अपने लोग लगाए हुए होते हैं, उनको अगर हम लोग नहीं संभाल रहे होते, मेंटोर बनकर उनको नहीं समझ रहे होते, तो उससे बड़े हमारे लिए मसाइल पैदा हो रहे होते हैं। तो दावत को पेश करने के लिए मैंने कहा कि नाम से याद करना, उसके बाद एक चीज़ थी और एक लफ्ज़ तो कोई ज़्यादा अच्छा नहीं था, लेकिन किसी साथी ने इस्तेमाल किया कि जिस दावत के मैदान में आप लोग काम कर रहे हैं, तो रेपो डेवलपमेंट जहन में रख लें, ऐसा ताल्लुक बन जाए कि अगला बंदा आपको वजन देना शुरू कर दे, आपको अहमियत देना शुरू कर दे, आपकी बात का वजन आना शुरू हो जाए, उसके लिए ज़रूरी ये होता है कि आपको ऐसे हालात पैदा करने होते हैं। बहुत सख्त हालात थे, ऐसे सख्त हालात कि उस वक्त ये सिर्फ आप बता दो, निशानदेही कर दो, आइडेंटिफिकेशन, ये ऐलान था उसको हम इनाम देंगे। उस दौर में आपको हैरत होगी कि 600 रुपये इनाम था, लेकिन उस दौर के वो 600 रुपये समझ लें कि आज 6000 या 36000 रुपये होंगे, इतना इनाम देंगे। सिर्फ ये बता दो कि इनमें से कौन सा बंदा जो यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाला सब आ गया, पता चल गया तो बड़ी हालत ख़राब हो जाएगी, यहाँ इतना बड़ा माहौल लगा हुआ है और रोक टोक कोई नहीं है, या आज पुलिस वहाँ मौजूद है, रेंजर्स मौजूद है, सारा उस दौर में कुछ भी नहीं हुआ करता था। एक दौर तो वो था कि यूनिवर्सिटीज़ के अंदर इन हॉस्टलों को बाउंड्री वॉल भी नहीं हुआ करती थी, जहाँ से चाहो जिसको उठा के ले जाओ दरवाजे पर, और गेट पर तो कोई चौकीदार भी मौजूद नहीं होता था कि देखिए किसको लेकर चले गए। ये अकूबत खाने बने हुए थे, इनके कमरों के अंदर टॉर्चर सेल्स बने हुआ करते थे। अब ऐसे माहौल के अंदर दावत का जब काम करना है, लेकिन यानी कि बड़ा मुश्किल काम था, इस काम को कैसे किया जाए इस माहौल के अंदर किस तरह। तो मेरा वो दोस्त, बड़ा अजीम दोस्त, बड़ा मेहरबान दोस्त, हाफिज़ हफीज़ुर्रहमान लाशारी साहब, मुझे कहते लगे
कि इन बहनों को अपने साथ खाना खिलाया करो, बस बाकी सारी चीज़ें तुम छोड़ दो, एक काम कर लो तुम, इसके लिए अपना दिल खुला रखो। अपने वसाइल है तो ठीक है, वरना वसाइल जनरेट करो, दोस्तों को बोलो कि यार ये काम करना है मुझे, और आज कम से कम 10 से 15-20 लोगों को मुझे खाना खिलाना है। टेबल पे मैं अकेला नहीं बैठूंगा, 3-4 लोग लेकर आ जाऊंगा अपने साथ, उनको बैठाऊंगा, खाना खिलाऊंगा। तुम जितना ज्यादा लोगों को खाना खिलाओगे उतना ज्यादा लोग तुम्हारे साथ करीब आते जाएंगे। वो तुम्हारे सिंध के अंदर ये एक रिवायत है कि अगर तुमने अपने दस्तरखान पे किसी को बिठाकर खाना खिला दिया ना, तो वो जिंदगी भर तुम्हारा एहसान बंद रहता है। बस इस चीज को इख्तियार करो अपने पास, और यकीन जानिए कि हमने अपने को बला ओपन कर लिया था। कोशिश की कि जितना हो सके हम लोग दोस्तों को बिठाएं, उनकी ज़ियाफ़तें करें, उनको खाने पर बुलाएं, और ये हम करते रहे। यूं आ के थोड़े अरसे के अंदर हम एक बड़े सर्किल तक हम लोग पहुंच गए। अच्छा, जब वो दोस्तों की दुनिया बनी तो खाना खिलाने के लिए तो कोई कैदी नहीं थी, आप उसके अंदर लीडर्स को भी खाना खिला रहे, जितनी भी तंजीमें मौजूद थी वहां पर, सोशलिस्ट तहरीक की भी और नेशनलिस्ट तहरीक की भी, इन दोनों तरीकों के जितने भी लोग वहाँ मौजूद थे, वो सारे के सारे हमारे दस्तरखान पे हमारे साथ बैठ के दोस्तियाँ हो गई हमारी आपस में अच्छी खासी। अब काम के लिए पहला और सॉफ्ट वे क्या हो सकता है? हमने कहा सॉफ्ट वे हो सकता है कि कुरान से एक मोहब्बत करता है। आप कुछ भी ना करो, कुरान का दर्स रखो, लेकिन दर्स ऐसे लोगों का रखो कि जिनके जो बारिश हों, बुजुर्ग हों, सीनियर हों, बड़े हों, जिनके लिए लोग तसव्वुर ये करें कि कोई बड़ा पीर साहब, बड़ा जो ना वो गद्दी नशीन साहब, इस तरह के लोग। तो हमने सोचा कौन से लोग ऐसे हो सकते हैं हमारे दावत के मैदान में। उस दौर में दो हस्तियां हमें मिली, एक हकीम मजहरुद्दीन बकाई साहब हुआ करते थे, माशाल्लाह बड़ा जबरदस्त उनका गेटअप था, मुदर्रिस भी बहुत अच्छे थे, और दूसरे मुफ्ती दायमुद्दीन साहब, बुजुर्ग आदमी थे, 70 के एज के थे दोनों। उम्र के बंदे का तो हर एक एहतराम करना होता है। अब हमने हॉस्टल में जाकर दरस कुरान करना शुरू किया। अच्छा, बकाई साहब का रेपो डेवलपमेंट बड़ा शानदार था। बकाई साहब क्या करते थे कि अपने जेब के अंदर खुशबू की शीशी रखा करते थे, और मुस्तकिल रखा करते थे, वो खुद भी हकीम थे, खुशबुओं से वाकिफ भी थे। अच्छा, हमेशा कोई नया किस्म निकलता था उनकी जेब से, जो भी हाथ में रखना, हाथ पकड़ लेते, दूसरे हाथ से खुशबू की शीशी निकलती थी और उसके हाथ में लगा देते, जो भी हाथ में। अच्छा, इन्होंने ये करना शुरू कर दिया, हाथ को खुशबू लगाना शुरू कर दिया, और नौजवानों ने यूनिवर्सिटी क्या कर दिया, हाथ को पकड़ के चुमना शुरू कर दिया। एक इज्जत दे रहा है, मोहब्बत दे रहा है, तो अगला उससे बढ़ के मोहब्बत देगा आपको। तो ये चीज़ देख के मैं बड़ा हैरान हुआ, और इतना लोग उनके गर्दीदा हो गए, वो डिमांड होने लगी कि उनके दरस कुरान कराएं आपको। इसी तरह मुफ्ती दायमुद्दीन साहब बुजुर्ग आदमी। तो यूं हमें क्या हुआ कि एक नए हलकों में दीनदार लोग, कि जिन्हें पता चले कि यूनिवर्सिटी में कोई दीन का काम करने वाला नहीं है, तो वो दीन का काम करने वाले लोगों के साथ लोग जुड़ना इस तरह शुरू हुए, हमारा एक जो है वो टारगेट बढ़ना शुरू हुआ। फिर वो जमेर का था स्टडी एड सर्किल, वो स्टडी एड सर्किल वहाँ लाया गया। मैं आपको बता रहा, छोटे सा अरसा ही है, हिकमत अमली क्या थी, रेपो डेवलपमेंट करनी है। रेपो डेवलपमेंट करने के बाद पब्लिक के सामने जरूर चेहरा आना चाहिए कि कौन लोग जो ये काम कर रहे हैं, एक अच्छे किरदार के हामिल लोग, एक शरीफ लोग, दीन की सोच रखने वाले लोग, लोगों के हम दर्द और गम को साथ, लोगों को खाना खिलाने वाले लोग, ये अच्छे तासुरात के साथ। उसी दौर के अंदर सिंध वेटरनरी स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन SVSO, एक फैकल्टी थी पूरी वेटरनरी फैकल्टी जरा यूनिवर्सिटी के अंदर, उसका इलेक्शन होना शुरू हो गया। अब ये एक यूनियन टाइप का इलेक्शन था कि तमाम तालिब इल्म जो इस वहाँ दाखिल थे, जिनके पास आइडेंटिटी कार्ड था SVSO का, उस फैकल्टी का, वो लोग उसमें वोट डाल सकते थे। एक बहुत बड़ा चैलेंज आ गया, हमने कहा कि इस चैलेंज को कैसे मुंह हैं हम लोग। तो दो बड़े मुतहारिब ग्रुप थे आपस के अंदर, उन दो मुतहारिब ग्रुपों के दरमियान हमारा काम शुरू हुआ, और हम लोगों ने हफीज़ रहमान लाशारी, हमने उनको एज अ कैंडिडेट पेश कर दिया। और लोग कितने, हम लोग इब्तदाई काम है हमारा, कुछ भी नहीं है हमारा, वर्किंग ही नहीं है हमारी इतनी बड़ी। हफीज़ रहमान काम कर रहा है, हफीज़ रहमान कह रहा है जैन भाई मैं इतना जानता हूँ कि लोगों तक कैसे पहुँचा जाए, ये काम मुझे आता है। वो जरा सा हंसमुख इंसान भी था, और सिंधी में कहते हैं चर्चा भोग करने वालों मानो, वो जो मिले उसे चर्चा भोग, और उसके चर्चा भोग का स्टाइल अजीब था, उसका मजाक, अच्छा मजाक का अंदाज था प्रोफेसर साहब हंस पड़े, तो उसको लोग क्यों लाइट लेते थे मजाक के अंदर, अच्छे तरीके से उसको जो है ना वो कबूल करते थे। हमने उसी को कैंडिडेट कर लिया, और आपको ये सुनकर हैरत होगी SVSO का जो इलेक्शन हफीज़ रहमान लाशारी जनरल सेक्रेटरी की सीट जीत कर आ गए। ये छोटी सी मैंने आपके सामने कहानी पेश की कि काम को किस तरह लेकर चलना है, काम को किस तरह लेकर आगे बढ़ना है, आपको लोगों के साथ किस तरह पेश आना है, किस तरह लोगों के अंदर अपना नफूस करना है, किस तरह आपने अपने अहदाफ की तलाश करना है। लेकिन छोटी सी कहानी मैं आपको बताऊं कि मुकालमे का भी बड़ा एक्सपर्ट होना चाहिए। मुकालमा बहुत ज़रूरी होता है, बात होती है, गुफ्तगू होती है, उसी से यह होता है कि तासुर छोड़ा जाता है। और मुकालमे की छोटी सी मिसाल मैं आपको दूँ कि इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में गालिबन मुझे मुगालता ना हो रहा हो, मैंने मुताल्लुक़ किया कि एक साहब आके पड़ी इनामा के साथ दर्स में शरीक हुआ करते थे, और वो सबसे पहले आकर बैठते, सबसे आखिर में जाते हैं, और कई दिन तक ये सिलसिला चला। अच्छा, जब वो मुसलसल आ रहे हैं, बड़ी अकीदत से आ रहे हैं,
और बड़े एहतराम से बैठ रहे हैं, तो अगला जो उस्ताद होता है वो भी सोचता है कि यार सब लोगों ने सवाल किए हैं, ये बंदा सवाल करता ही नहीं है, ये तो बड़ा जरखेज़ ज़हन है, इसको हर चीज़ समझ में आ जाती है, कोई चीज़ ऐसी है ही नहीं जो ना समझ में आ रही हो मैं सवाल करें। एक दिन सब लोग उठ गए तो इमाम साहब ने उनको बुला लिया कि ज़रा आ जाइए। वो गरीब आया, कहा कि जी आप माशाल्लाह अरसे से मैं देख रहा हूँ दरस में शरीक हो रहे हैं लेकिन आप कभी सवाल नहीं करते, अगर कोई सवाल करते हुए आपको झिझक होती है लोगों के सामने तो आप मुझसे पहले किसी सवाल करने पर अलग बैठे ना दोनों। तो उन साहब ने पता क्या सवाल किया, ये सूरज जो है ना ये मशरक़ से क्यों तुलू होता है, ये मगरब से तुलू क्यों नहीं होता। तो कहा बेटा तुम्हारा खामोश रहना ही सबसे बेहतर है, आप खामोशी ना करो। तो गुफ्तगु क्या करनी है, इसका लफ्ज़ लफ्ज़ जो है, इसका हर्फ हर्फ जो है, इसका जुमला जुमला नाप तोल के करना होता है। ऐसा ना हो जाए कि हमारी ज़बान से अदावा कोई ऐसा लफ्ज़ वो हमारे लिए वबाल जान बन जाए, लोग कोई और चीज़ ना पकड़ लें, हमारे जुमले ही को पकड़ कर हमारे गले में पड़ जाए और हमसे कहें अच्छा तुम तो बोलोगे, तुम तो ये बात करते हो, तुम तो वो बात करते हो, तुम तो ये कहते हो, तुम तो वो कहते हो, ये कहकर लोग हमारे दुश्मन बन जाए। तो गुफ्तगू के अंदर बड़ा हमें एहतियात करनी पड़ती है। और हिकमत मैंने आपसे शुरू में कहा कि तालीमी इदारों में काम करने के लिए कोई हम एक बॉक्स नहीं दे सकते कि ये फर्स्ट एड बॉक्स है और इसके अंदर ये पड़े हुए गैजेट्स पड़े हुए इनको यूज़ करो जाके पाँच समय, ये ओपन बॉक्स ही है। हिकमत अमलिया आपको तरीक़ेकार जो वहाँ के हालात के लिहाज से आपको चीज़ें नज़र आती हैं वो अपने अंदाज से आपको लेकर चलनी पड़ेंगी उन हालात को देख कर। लेकिन वो जो लोग एक कमिटमेंट, खाने खिलाना, मोहब्बतें देना, गम खुशी में साथ जाना, बार बार टेलीफोन करना, हाल अहवाल पूछते रहना, रबतों को बड़ा मजबूत करना, लोगों से कभी कटना नहीं, जो जितनी गुफ्तगू में मेरी बातें आई हैं, कोई किसी पे क्या काम कर रहा है बाखबर रहना, जागते रहना, किसी ने नारे पर एतराज़ कर दिया होगा, किसी ने किसी और बात पर एतराज़ कर दिया होगा, लोगों के जहन ख़राब किए होंगे, इन तमाम तर चीज़ों को जो है आता करते हुए लोगों के साथ बड़े क्लोज कॉन्टैक्ट के साथ चलते हुए आपने एक इलेक्शन की फिजा के अंदर अपने लिए रास्ता बनाना होता है। तो ये तालीमी इदारों की फिजा अलग होती है। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं अल्लाह ताला हमें दीन के इन कामों के अंदर हिकमत के साथ, शऊर के साथ और एक मुनज़्ज़म तरीके के साथ और बेहतर अंदाज के साथ काम करने की तौफीक अता फरमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा, अस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन, फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु अल ग़फ़ूरुर रहीम।